सो गाइस, अगर आप बजीज पैरोट पालते हैं और आप चाहते हैं कि आपके यहाँ पर जो अंडे और बच्चे होने वाले हैं उनका कलर बहुत अच्छा हो, उनके जब चिक्स निकलें और वो बड़े हों तो उनके फैदर काफ़ी सुंदर कलर के हों, तो दोस्तों आपको करना क्या होगा, एक बहुत ही अच्छे कलर का आपको पेयर लगाना होगा। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अगर किस पेयर को लगाते हैं और उसके बाद उनका रिजल्ट कैसा निकलने वाला है। तो आपको दोस्तों यहाँ पर एक पेयर दिख रहा होगा जो कि बहुत ही सुंदर कलर का है और इसके चिक्स भी बहुत सुंदर निकले हैं। तो यहाँ पर जो आप पेयर देख रहे होंगे उस पेयर में आप सबसे आगे देख रहे हैं मेल और इसके पीछे आपको फीमेल दिख रही होगी। दोस्तों इन्होंने कुछ अंडे भी दे रखे हैं और इसका रिजल्ट भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये एक चिक्स बाहर उड़ता हुआ आपको दिख रहा होगा, ये इन्हीं का चिक्स है और काफ़ी ज़्यादा सुंदर कलर में आप देख सकते हैं। तो इस तरह का पेयर अगर आप लगाएंगे तो आपको भी इस तरह के चिक्स मिलेंगे। दोस्तों कैसा लगा वीडियो, कमेंट ज़रूर करें।